हेलो गाइस, आज हम जा रहे हैं आपके सामने क्यूब दिखा रहे हैं। ये क्यूब है, क्यूब का मैजिक दिखाने वाले हैं। ये हमारे पास एक छोटा बच्चा है जो आपको क्या कहते हैं इस क्यूब को सॉल्व करके दिखाएगा। हम क्यूब को चलने बिगाड़ रहे हैं। क्यूब को क्या कहते हैं, देखिए अपने सामने आप देख सकते हैं। क्यूब को मैं इधर कर दे रहा हूं जिससे ये इसको सही ना कर पाए। तो देखिए कितना अच्छी चीज क्या कहते हैं पूरा मैजिक कर देगा। इसको मैं एकदम पूरी तरह से खराब कर दे रहा हूं। आप देख सकते हैं ये पूरा खराब हो गया है पूरी तरह से। ठीक, अब इसको ये चलना सही कर देगा। चलो रेडी। अब देखो इस मैजिक को देख सकते हैं आप कि ये किस तरह से कितना जल्दी सॉल्व कर रहा है। और मैजिक देख सकते हैं, आज क्यूब का मैजिक चल रहा है। क्यूब को देखो कितने सेकंड में ये क्या कहते हैं इसको सॉल्व करेगा। देख सकते हैं एकदम कंप्लीट हो गया है। एक क्लैपिंग कर देंगे अच्छे से इसके लिए। देख सकते हैं जैसे क्यूब था उस तरह से क्यूब ही आ गया है।